Hi guys, welcome back to my channel True Reviews. So in today's video, I'm going to review this Cookwell Bullet mixer, blender and grinder. So yeah, as you can see, I have ordered the black one and it is having 5 jars. It has 500 watts of copper motor and it is providing us 12 months of warranty. So let's see how is it and if it is worth buying or not. So yeah, I'm starting with this instruction manual जिसमें कि रेसिपी बुक है एंड वारंटी कार्ड भी है. सो इसके बैक साइड पे आपको वारंटी कार्ड मेंशन है जिसमें ये मेंशन है कि इट इज़ गिविंग 12 मंथ्स ऑफ वारंटी फ्रॉम द डेट ऑफ परचेज. एंड या अगर आपको कहीं पे भी इशू आता है या डाउट आता है लाइक हाउ टू यूज़ एंड किसी भी सेफ्टी इंस्ट्रक्शंस को आपको कुछ भी देखना है तो यू कैन डेफिनेटली रेफ़र दिस बुक. इसमें सारे यूनिट जो भी यूनिट्स उसके साथ हैं, जो भी जार्स उसके साथ है, सबका मेंशन है कि आप किस जार को किस चीज़ के लिए यूज़ करें. वैसे तो मैं भी सारी चीज़ें बताऊंगी सो दैट यू हैव क्लियर अंडरस्टैंडिंग. एंड बहुत सारी चीज़ें आप इसमें बना सकते हैं लाइक चटनी, स्मूदीज़ एंड ड्राई ग्राइंडिंग भी आप इसमें कर सकते हैं. सो या दिस इज़ द बुकलेट दैट यू कैन डेफिनेटली रेफ़र. अगर मेरे वीडियो के बाद आपको कुछ और नहीं समझता है तो ये बुक भी आप देख सकते हैं. वैसे तो आई एम गोइंग टू क्लियर एवरीथिंग. एंड इसमें ये रेसिपी बुक भी है. अगर आपके पास सारी इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल हैं तो डेफिनेटली आप इसमें से सारी चीज़ें बना सकते हैं. So now let's start with our machine. So here is all the things that I got under this package. So the main part is this so I will tell you everything one by one like how many jars I got, ये सारी चीज़ों के क्या यूज़ हैं. So let's start. So the very first part and very important part is this one. This is motor and इसका जो 500 watt का पावर है एंड इसमें कॉपर मोटर है. एंड इसमें कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं लाइक यूज़ इट वेरी केयरफुली एंड हाउ टू यूज़ दिस साइकिल एंड इसको कितने देर के लिए यूज़ करना है. लाइक फॉर 1 minute यू कैन यूज़ इट एंड then you have to stop it for giving it rest. And here is the button, this is off and this is on. So yeah, बहुत सारे grinders में buttons नहीं होती हैं but Cookwell के इस grinder में इसमें button भी है which is a very good part. So yeah, this is the main machine that we have. Now let's move to the second jar. So this is the second jar. Sorry, this is the first jar. The first one was machine itself and this is our first jar. So ये जो jar है, ये जो आप देख रहे हैं, ये smoothies बनाने के लिए है like smoothies, cold coffee, शेक्स. तो वो सब बनाने के लिए आप लोग थोड़ा थिकनेस प्रोवाइड करने के लिए शेक्स वगैरह को आप लोग ये वाला जार यूज़ कर सकते हैं. डेफिनेटली इट्स अ गुड वन. सो लेट्स मूव टू द सेकेंड वन एंड ये है हमारा छोटा स्मॉल जार. तो ये जो स्मॉल जार हैं वो हमें 2 मिले हैं इस पैक के साथ, 1 and 2. या एंड यू कैन यूज़ दिस जार फॉर मेकिंग चटनीज़ और फॉर ड्राई ग्राइंडिंग जिसके लिए भी आपको यूज़ करना है. एंड फॉर दिस वन लाइक इफ़ यू आर ड्राई ग्राइंडिंग लाइक यू आर ग्राइंडिंग एनी ड्राई फ्रूट्स आप ग्राइंड कर रहे हैं या कुछ भी सूखी चीज़ें आप ग्राइंड कर रहे हैं सो ये वाला आपको यूज़ करना है. यू जस्ट हैव टू लाइक फिक्स इट एंड यू आर गुड टू गो. लाइक दिस आप इसे यूज़ कर सकते हैं. एंड सिमिलरली जैसे ये छोटा जार है हमारे पास इसका बड़ा जार भी है ताकि सेम पर्पज़ के लिए ही है लाइक चटनी, ड्राई फ्रूट्स कुछ भी ग्राइंड कर सकते हैं. बट जस्ट हमको जो ध्यान रखना है वो जार्स का नहीं बट हमें ग्राइंडर्स का ध्यान रखना है. हमारे पास 2 ग्राइंडर्स हैं. तो ये जो आप 2 ग्राइंडर्स देख रहे हैं इसमें से ये वाला जो है दिस इज़ फॉर वेट ग्राइंडिंग लाइक चटनीज़ एंड ऑल. एंड दिस right side one, this one is for like wet grinding for dry fruits and all. So yeah, you have to keep in mind the grinders. Otherwise jars you can use any jars, small one, short one, anyone, small one, larger one, anyone. So like these are the 4 jars that we have talked about. This is our last jar, this is the 5th one and ये है like more like it's a shaker. like आप जिम जाते हैं या फिर आप इसे पानी पीने के लिए भी कैरी कर सकते हैं. इसे एज अ सिपर इसे यूज़ कर सकते हैं फॉर प्रोटीन शेक्स एंड ऑल. सो ये भी हमें एक्स्ट्रा मिला है. सो या दिस इज़ अ गुड पार्ट एंड यू कैन इफ़ अगर आपका सिपर ख़राब हो गया है देन यू कैन डेफिनेटली यूज़ इट. इट्स अ एड ऑन.
तो ये तो हुए हमारे पांचों जार्स, लाइक एज यू कैन सी 1 2 3 एंड 2 small jars 4 and 5, and with these 5 jars we have 2 grinders, one is for dry one and one is for wet one, and one extra like 2 caps for sipper, this one is extra cap for the sipper. And now I will tell you everything about the रिंग्स। तो हमारे पास 4 रिंग्स हैं। तो जो ये फर्स्ट वन है दैट आई एम यूजिंग, तो एक्चुअली आप ये रिंग यूज़ कर सकते हैं लाइक कुछ भी शेक बनाया, चटनी बनाई तो उसे स्टोर करने के लिए, तो आप इस एज अ कैप इसे यूज़ कर सकते हैं। एंड जो ये जो आप स्प्रिंकल वाली रिंग देख रहे हैं जिसमें कि स्पेस है फॉर स्प्रिंकलिंग, तो आपने अगर कुछ भी ड्राई मसाला या फिर कुछ भी स्प्रिंकल किया है तो देन यू कैन यूज़ दिस रिंग, सो दैट आप लाइक सैलड वगैरह में स्प्रिंकल कर सकते हैं। And this ring is for like you have to fix it this way. Sorry, I was doing wrong. So you have to fix it this way and then you can use this for drinking, like you can you directly drink, you don't have to किसी ग्लास में निकालने की ज़रूरत नहीं है। आपने कुछ बनाया शेक वगैरह, डायरेक्टली आप ये रिंग को यूज़ करें एंड डायरेक्टली उसे पी सकते हैं, ताकि वो जो कांच है वो चुभेगा नहीं, लगेगा नहीं। सो ये था रिंग्स के बारे में, एंड ये थे सारे हमारे जार्स और ग्राइंडर्स जो मैंने आपको दिखाए। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इनको यूज़ कैसे करना है। सो लेट्स सी। Here I am making a banana shake. This is my first demo, and I have taken some bananas, then I have added a little amount of milk in it as I am making banana shake, and then I am adding some honey for sweetness, and then I have taken this ग्राइंडर फॉर द वेट वन एंड आई फिक्स इट। मैं इसे अच्छे से लगाऊंगी। ध्यान रखना है कि ये लूज़ ना रहे क्योंकि ये लिक्विड है, अगर ज़रा सा भी लूज़ रहेगा तो ये गिर सकता है एंड बहुत ज़्यादा यहाँ वहाँ फैल सकता है। तो हमें इसको ऐसे दबा के करना है, घुमाना है एंड देन स्विच को ऑन करना है। सो एज़ यू कैन सी इट स्टार्टेड। साउंड इसका थोड़ा सा है, बहुत ज़्यादा अनोइंग नहीं है लाइक नॉर्मल मिक्सर, बट साउंड है। एंड हेयर इज़ माई शेक रेडी। So here is my second demo where I'm making the Anarka juice, and again I'm using the large jar and the grinder for the wet things like chutneys and all, as I have told you guys. So let's see कि क्या ये बुलेट मिक्सर ग्राइंडर जूस बनाने के भी काम आ सकता है या नहीं आ सकता है। So yeah, let's do it. तो ये हमारा अनार का जूस बनने के लिए तैयार हो चुका है एंड ये बन रहा है, एंड लेट्स सी हाउ इज़ द रिज़ल्ट। सो ओके, हियर इज़ द जूस। कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक है बट इट्स गुड। सो दैट्स इट फ्रॉम माई साइड गाइज, आई होप इट हेल्प। Thank you for watching, guys. Take care. Bye bye.